संसार में ऐसे दो पावरफुल जानवर जिन्होंने भगवान विष्णु को घायल किया था। नंबर 1, पौराणिक काल में एक अश्व मानव था जो बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली और ताकतवर था। उसे युद्ध में कोई भी हरा नहीं सकता था क्योंकि उसे दूसरा उसके समान ही अश्व मानव हरा सकता था। इसलिए भगवान विष्णु ने अपने सर को काट लिया और एक घोड़े का सर लगा लिया, जिससे भगवान विष्णु भी अश्व मानव बन गए। नंबर 2, एक बार महादेव की वजह से एक सुअर का जन्म हुआ। वह सुअर बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली और आक्रमणकारी था। जब उसका जन्म हुआ तो वो बहुत ज्यादा भूखा था, इसीलिए उसने पूरे ब्रह्मांड का खाना खा लिया, लेकिन इससे भी उसे सुअर का पेट नहीं भरा। इसीलिए भगवान विष्णु ने अपनी छोटी उंगली काटकर सुअर को खाने के लिए दिया, जिससे उस सुअर का पेट भर गया।